खाइबा परे जदि आपनको पेट फुलिबार समस्या थाए तेबे बेले बेले आपनको निश्वास प्रश्वास नबार भी बहुत कष्ट अनुभव हुए। आपनको एमिति लागिबो जेमति आपनको भीतर को ऑक्सीजन ही जाउनी, बहुत डिस्कम्फर्ट आपनको फील हबो। एहा सहित आपनको किछि भी करबा को इच्छा हबनी, ना आपण रेस्ट करि परिबे ना किछि काम करि परिबे, कारण आपनको निश्वास फुलिबा को लागिबो। तेबे एमिति काहीकि हुए एहा पछरे केते गुडे कारण रही। आजर वीडियो रे आपण से कारण गुडिक विषय भी जानिबे। जदि आपणकर ए समस्या होची तेबे एहार उपचार विषय रे मथे आपण माने जानिबे। तेबे चलो तो वीडियोटी स्टार्ट करबा एवं जानिबा एहा पछरे कोन कारण रही एवं उपचार कोन। जदि ए पर्यंत मो चैनल को सब्सक्राइब करनाहाती फर्स्ट सब्सक्राइब कर दियंतु, एहा सहित बेल आइकन को मथे प्रेस कर देबे, जहा द्वारा कि मोर आगु को आसुतबा एपरि हेल्थ वीडियोस आपण माने देखि परिबे। फर्स्ट आपण कारण विषय रे बुझंतु। आपण जहा भी खाती आपण स्टमक रे किछि ना किछि प्रेशर पड़े। आपण जदि बहुत अधिक खाउछथि, ओवर ईटिंग रे प्रॉब्लम अछि किंबा आपण पेट फुलिबार प्रॉब्लम अछि, तेबे आपण स्टमक रे प्रेशर आसीबा। आपण स्टमक आउ लंग्स मझिरे मसल्स थाए, से मसल्स उपरे जदि आपण स्टमक रो प्रेशर रहिबो, अर्थात आपण स्टमक उपरे जदि अधिक प्रेशर रहउछि तेबे से मसल्स ऊपर को पुश हबो। ऊपर को जिते बड़े पुश हम से सबू लंग्स आड़ को आसब, जहाद्वारा कि आपन को एमती लगे निश्वास प्रश्वास नबार आपन को कष्ट अनुभव होउछि एवं निश्वास फुलिबा परे भी आपन को लागि थाए। ऑक्सीजन भीतर को न जीवा परे बेले बेले आपन को लागि थाए। तेबे एहार मुख्य कारण आपन को स्टमक पाखरे ही रही। जदि आपन को स्टमक फ्री हो जाउछि, गैस रु कॉन्स्टिपेशन रु प्रेशर रु फ्री हो जाउछि, जदि कोनोसी प्रकार ओवर प्रेशर नहीं स्टमक उपरे, तेबे आपणकर ए समस्या भी आपे आपे दूर हो जिवो। एहा पई किछि भी आपनको करबा को पड़िबनी। किंतु केते बेले ए कथाटा सीरियस हो जाए से कथा भी मु आगो को ए वीडियो रे आपनको कहिबी। सेति पई वीडियो को आपण माने पूरा देखंतु, पूरा देखिले ही आपण निश्चित भाव रे ए समस्या रु मध्य समाधान पाई परिबे। तेबे फ्रेंड्स, एहा पछरे विभिन्न प्रकार कारण रही छे। आपनको तो कहितेली जे स्टमक एवं लंग्स मझिरे जो मसल्स थाई से पुश हुए लंग्स आड़ को, जो थरे कि एभली समस्या आपणकर हुए। किंतु तार मूल कारण कौन? पेट फुलिबा, जोटा कि मु स्टार्टिंग रे आपनको कहिछि। पेट फुलिबार आगुरु भी मु विभिन्न प्रकार कारण आपनको कहिछि। किंतु कथा हैला जे पेट अत्यधिक जदि आपणकर फुलुछि तेबे निश्वास प्रश्वास नबारे काहेकि आपनको कष्ट अनुभव होउछि, काहेकि से मसल्स आपणकर पुश होउछि लंग्स आड़ू। तेबे पेट फुलिबार समस्या को फर्स्ट आपन को रिमूव करबा को पड़िबो। आपण जेउ माने भी ए वीडियो देखुचंती, एमिति गोटे दिन आसीथिबो जेउ दिन कि आपण माने ओवर ईटिंग करि देथिबे एवं से दिन ओवर ईटिंग करिबा परे आपण को एमिति लागुथबो जे आपणकर निश्वास फुलुची, आपण को निश्वास नबारे कष्ट अनुभव होउची। काहे कि होउची? कारण आपण को पेट को आपण माने एते मात्रा रे फुल कर दउचंती जे निश्वास प्रश्वास नबारे आपण को कष्ट अनुभव होउची। एटा तो आपण को हाथ रे अछि। आपण ओवर ईटिंग करिबाटा आपण को हाथ रे, लिमिट भीतर ईटिंग करिबाटा भी आपण को हाथ रे अछि। किंतु जदि अजथारे आपणकर पेट फुलुची तेबे आपण माने कोन करिवे? एमिति अनेक व्यक्ति अछंती जे माने फाइबर युक्त खाद्य खाई देबा द्वारा हठात से मानकर पेट फुली जाए, कारण से मानकर गैस अधिक मात्रा रे उत्पन्न होई थाए। एबे आपण माने कहिबे जे फाइबर खाइबा पई तो मु निजे आपण को कहूची, हां कहूची, किंतु आपण माने ए फाइबर खाइबा भितर भी किछिटा भूल करंती जो थरे कि आपण को पेट फुलिबार समस्या देखा जाए। देखो पेट को क्लियर करिबा पई आपण को सब बेले वेजिटेबल्स खाइबा पई कुहा जाए, फ्रूट्स खाइबा पई कुहा जाए, कारण सेथिरे बहुत अधिक फाइबर मात्रा अछि एवं पानी रो मात्रा अछि, जहा आपण को बॉडी को हाइड्रेट करिवो। फाइबर आपणकर पेट को क्लियर करिबारे बहुत सहायता करिवो। किंतु जदि आपण माने बहुत अधिक फाइबर युक्त खाद्य खाइदेबे, हठात आपण माने 3-4टा सेउ खाइदेले, बहुत अधिक फल खाइदेले, हठात आपण माने साग बहुत अधिक खाइदेले, वेजिटेबल्स बहुत अधिक खाइदेले, तो सेथिरे कोन हबो? फाइबर आपण को बहुत अधिक मिल जिवो, हठात मिल जिवो, जोटा कि आपण को टॉलरेट करि ही पारिबेनी। आपणकर अभ्यास नाही एते अधिक फाइबर खाइबार। किंतु जदि आपण माने हठात एते अधिक फाइबर खाइदेबे तेबे से सब जीव कुआड़े गैस ही उत्पन्न हम, जहाद्वारा कि आपणकर पेट फुलिबार समस्या देखा जाए थाए। एवं ए समस्या विशेष करी साग जातीय खाद्य खाइबा द्वारा ही देखा जाए थाए। कारण जितेबाला आपण माने पनीपरिबा खाती से क्वांटिटी जो पानी रही सेटा अधिक मात्रा रे थाए। जितेबाला आपण माने फ्रूट्स खाती से भी पानी क्वांटिटी अधिक थाए। किंतु साग रे आपण माने फाइबर अधिक पाइबे, पानी मात्रा कम पाइबे। साग को सिझेबा पई भी आपण माने पानी किछि मात्रा रे दउचंती, हां सेथुर पानी बाहरुची मानुची, किंतु साग जते बेले सिझी जाउची से पानी भी बाष्प हो जाउची, तापर ही आपण साग को खाउचंती। तेणु सेतिरे फाइबर मात्रा अधिक मात्रा रे रहिला। फाइबर आपणक पई बहुत भल,
किंतु कथा है जे आपण मैंने एत अधिक फाइबर भी खाइबेनि जो थे कि पेट फुलिबार समस्या देखा जाए एवं फाइबर एत अधिक मात्रा जितेबाला आप खाई था पेट फुलिबा सहित आपंकर कन्स्टिपेशन देखा आपंकर गैस समस्या देखा फाइबर आपण बहुत भल पेट को क्लीयर कर कि लिमिट मात्रा जदि आपण मैंने बहुत अधिक फाइबर खाईदेवे तेरे गैस हम गैस हवा द्वारा ही आपण मानकर पेट फुलिबार समस्या देखा जहाँद्वारा कि आपण मानकर निश्वास प्रश्वास नबार कष्ट अनुभव आपण मैंने करेंगे एवं आपण को निश्वास फुलिला परि लागिबो ऑक्सीजन भीतर को न जीवा परि लागिबो सेथिपाई फ्रेंड्स आपण माने फाइबर मात्रा को सब बेले लिमिट रखिबे आपण माने जेतेबेले भी फाइबर खाइबा स्टार्ट करूचंती सेतेबेले धीरे धीरे करके बढ़ेबे फर्स्ट आपण माने गोटे चमच रु स्टार्ट करिवे तापरे 2 चमच तापरे 3 चमच एमिते भाबरे आपण माने बढ़ेबे एवं गोटे लिमिट क्वांटिटी रे ही सब बेले खाइबे एटा को सब बेले मन रखंतु आउ किछि लोक अछंती जो मानकर ओबेसिटी प्रॉब्लम द्वारा निश्वास प्रश्वास फुलिबा परि लागे विशेष करी खाई सारिबा परे कारण से मानकर जेतेबेले ओबेसिटी अधिक हेइ थाए ओबेसिटी केउ मानकर हुए जेतेबेले तांको बॉडी रे चर्बी बसिबा स्टार्ट करिबा एवं चर्बी बहुत अधिक बसिगले से प्रॉब्लमटा होची ओबेसिटी से मानकर मोटा एथिबे देखा जांती जे से मानको बॉडी रे चर्बीटा बसी थाए पेट उपरे भी से मानकर चर्बी जेहेतु विभिन्न प्रकार अंग प्रत्यंग पेट भितर अच्छी तेणु चर्बी जितेबेले बसे सेतेबेले आपणक स्किन तले ही बसेनी आपणक विभिन्न प्रकार अंग प्रत्यंग उपरे भी बसे तो जेति आपणकर ओबेसिटी प्रॉब्लम अच्छी आपणक पेटरे बहुत अधिक चर्बी बसी गलानी आपण जेतेबेले भी खाइबे आपण अल्प खातु पछे किंतु आपणकू लागिबो जे ओवर ईटिंग हे जाइछि आपणक निश्वास फुलिबा परि लागिबो खाई सारिबा परे आपण किछि भी करि पारिबेनी आपणकू लागिबो जे मु जिबि आ सोई पड़िबी किंतु सोईबारे भी आपणकू कंफर्ट फील हबनी कारण ऑलरेडी आपण जेहेतु आपणक अंग प्रत्यंग जहाँ भी रही पेट भितर सबुथिरे चर्बी बसिकी रही तो आपड़ जितेबेले भी खाऊँच तो आपंकर ओवर ईटिंग भली आपको लगे और पेट अधिक मात्रा रे फुली जाए जो थे कि एभली समस्या आपंकर हुए जो मैंने रेगुलर बेसिस रे स्मोकिंग करती अल्कोहल कंज्यूम करती से भी एभली समस्या देखा जाए खाई सारिबा परे पेट फुलिबा परे सेमानकु निश्वास प्रश्वास नबारे भी कष्ट अनुभव हुए तेबे आपण माने व्यस्त हुअंतेनी इहार समाधान मध्य मु आपनकु कहिदेबी जेउ मानकर किछि खाद्य खाइबा द्वारा एलर्जी हेइ थाए सेमानकर भी पेट फुलिबा परि समस्या देखा जाए पेट फुलिबा परे सेमानकर निश्वास प्रश्वास नबारे भी कष्ट अनुभव सेमाने करंती एहा परे भी अन्य प्रकार कारण रही जेमति कि जदि आपण माने खूब शीघ्र खाउचंती बहुत शीघ्र खाउचंती तो एआर भी आपण माने कंज्यूम करूचंती आपण खाद्य सहित जो थे कि आपंकर पेट फुलिबार समस्या हुए एवं पेट फुलिबा द्वारा आपंकर निश्वास प्रश्वास नबारे भी कष्ट अनुभव करिथांते आपण माने तेबे ये तो गला किछि कारण जहाँ द्वारा कि आपंकर पेट फुले एवं पेट फुलिबा द्वारा आपंकर निश्वास प्रश्वास नबारे कष्ट अनुभव हुए एबे चलतु जानिबा इहार उपचार पय आपण माने कोन करि परिबे देखंतु इहार उपचार पय गोटे भी होम रेमेडी आज मुझे आपको कहबेनी कारण आगुरी भी विभिन्न प्रकार होम रेमेडी कही जोटा कि आपण यूज करने आपण पेट फुलबनी आज केवल मुझे एति कहवाक चाहूँगी जे जदि आपंकर फिजिकल एक्टिविटी ठीक रही आप रेगुलर एक्सरसाइज करुवे वॉकिंग करुवे आपणकर दिनचर्या आप निजे करुवे आप कहारी उपर निजे निर्भर न रोथे सब आप चलाबुला कर चलते तेबे ये समस्या आपणकर दूर हो कहीं कारण ओबेसिटी गोटे प्रॉब्लम जहाँ आपणकर एक्सरसाइज द्वारा दूर हो पार आउ गैस कॉन्स्टिपेशन ये सब भी आपको एक्सरसाइज द्वारा फिजिकल एक्टिविटी द्वारा दूर हो पार एपाई किसी भी आपको होम रेमेडी ट्राई करने को पड़बनी कारण जदि आपणकर पेटर मसल्स ठीक भाव में मूवमेंट कर तेबे निश्चित भाव में ये समस्या आपणकर दूर हो केमिति कहूँ पेट फुलिबार समस्या जदि पेटर बहुत अधिक गैस उत्पन्न है एवं से गैस न बाहरी पारला तेबे ही पेट अधिक मात्रा रे फुले जो थे कि आपण माने निश्वास प्रश्वास नहीं पारती नहीं तो जदि गैस को ही रिमूव करा जिवो तेबे आपणकर ये समस्या ऑटोमेटिक दूर हो जिवो सेथिपई आपनको फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन करबा को कहा जाय वॉकिंग करबा पई कहा जाउची जदि रेगुलर बेसिस रे एक्सरसाइज आपण माने किछि ना किछि करूचंती अल्प समय हो पछे तेबे आपणकर पेटर मसल्स सब बेले मूवमेंट करबा इंटेस्टाइन स्टमक सब बेले मूवमेंट करेंगे से कार्यक्षमता ठीक रद्वारा कि आपंकर ये समस्या ऑटोमेटिक दूर हो सब बेले आपण माने ओवर ईटिंग ठारू दूरेकी रुहतु केते बेले भी आपण माने ओवर ईटिंग करेंगे पछे जिते भी टेस्टी खाइबा हेई थाउ ना कहीं लोभरे आपण माने रहीकि किछि भी ओवर ईटिंग करेंगे जो थे कि आपको एभली समस्याटा देखा आ स्पेशली से मानक मना करुच्ची जो मानकर मोटा अधिक जो मैंने अच्छा ओबेसिटी प्रॉब्लम अच्छे कि पेट से आगुरी चर्बी द्वारा बाहरिकी अच्छी पेट फुलिबा अलग देखो गैस द्वारा पेट फुलिबा अलग एवं चर्बी लगिकी पेट आगो को बाहर अलग जो मानकर चर्बी लगिकी पेट आगो को बाहरी कि बहुत अधिक मोटा अच्छा से तो केबे भी ओवर ईटिंग करने उचित नुह कारण ओवर ईटिंग करने द्वारा
सेमानकर निश्वास प्रश्वास फुलिबा परि लागिबो विशेष खाइबा परि लागे एमिति सेमानकु बहुत डिस्कम्फर्ट फील हबो सेथि पई फ्रेंड्स आपण माने जहाँ भी खाउचंती अधा पेट करिकी खांतु जति दिन को आपण 3 रु 4 थर खाउचंती तेबे से मील को आपण माने अधा करि दियंतु एवं सफिशिएंट पानी पियंतु जो थरे कि बॉडी हाइड्रेट भी रहिबा आपणकर कॉन्स्टिपेशन फ्री हे परिबो गैस फ्री हे परिबो पेट फुलिबार समस्या आपणकर हबनी। एबे चलो तु जानिबा जे पेट फुलिबार जो समस्या रहिछि एवं पेट फुलिबा सहित निश्वास प्रश्वास नबारे जदि आपनको कष्ट अनुभव होउछि तेबे केउ क्षेत्र रे ई सब सीरियस प्रॉब्लम हेइ पारे। साधारण जदि गैस कथा मु कहबी तेबे एटा गोटे साधारण समस्या किंतु जदि पेट फुलिबा सहित आपणकर निश्वास प्रश्वास नबारे कष्ट अनुभव होउछि एहा सहित जेते बेले आपण माने खाई सारी कि सोइबा को जाउचंती सेते बेले आपनको बहुत अधिक काश उत्पन्न होउछि एवं आपणकर नख नील पड़ जाउछि आपणक पाद फुलुछि तेबे एटा गोटे सीरियस प्रॉब्लम कौन सेटा मु एबे आपनको किछि भी कहिबिनी किंतु जदि आपणकर ए समस्या होउछि अर्थात आपण खाई सारिबा परे आपणकर पेट फुली जाउछि निश्वास नबारे कष्ट अनुभव होउछि एहा सहित आपणकर पाद फुलिकिरे अछि आपनको बहुत अधिक काश उत्पन्न होउछि तेबे आपण यथाशीघ्र डॉक्टर परामर्श नियंतु डेरी न करी कारण एटा गोटे सीरियस प्रॉब्लम किंतु जदि आपण को केवल खाई सारिबा परे पेट फुलुछि एवं एहा सहित निश्वास नबारे कष्ट अनुभव होउछि जदि गैस प्रॉब्लम आपणकर रिमूव हे जाउछि पेट आपणकर ठीक रहुछि कोनोसी प्रकार प्रॉब्लम नाही तेबे निश्चित आपण बिना कोनोसी मेडिसिन बिना कोनोसी होम रेमेडी द्वारा ए सब समस्या को दूर करि परिबे केवल जदि आपण माने फिजिकल एक्टिविटी को मेंटेन करिवे एवं निजर मील को अधा करिकी खाइबे अर्थात आपणकर पेट को केबे भी आपण माने फुल करिवेनी। तेबे फ्रेंड्स आजिर वीडियो रे आपण माने जानिले जदि पेट फुलिबा समस्या सहित आपणकर निश्वास नबारे भी कष्ट अनुभव होउछि तेबे एहा पछरे कोन कारण रहिछि आपण माने एहार उपचार पई कोन करि परिबे एवं केउ केस रे आपणको बहुत सीरियसली बुझिबा को पड़िबो जे आपणको डॉक्टर को पाखो जिबार अछि। जदि आजिर वीडियो आपणको टिके भी भल लागे लाइक गोटे कर देबे सब्सक्राइब कर देबे एहा सहित शेयर भी करि परिबे आपणको संग मानक पाखो कारण जदि सेमानकर भी एभली किछि समस्या थिबो तेबे सेमाने भी किछि ना किछि बेनिफिट्स पाई परिबे। आजि पई एति।